وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فقال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم، إنما تجزون ما كنتم تعملون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ. فقال عليه الصلاة والسلام: تركت فيكم أمرين لن تضلوا ما تمسكتم بهما، كتاب الله وسنتي. رواه أحمد. حاضرین جمعہ، معزز پردہ نشین خواتین اسلام اور پیارے بچوں، آج کے اس پرفتن دور میں میں اور آپ زندگی گزار رہے ہیں، زندگی بسر کر رہے ہیں. اس پرفتن دور میں مجھے بھی اور آپ کو بھی چاہیے، ہر صبح جب ہم کرتے ہیں اللہ کا شکر ادا کریں، اللہ سے توفیق مانگتے رہیں، پروردگارہ شام تک تو میری حفاظت کر، تو میرے ایمان کی حفاظت کر، تو میرے دین کی حفاظت کر. صبح جب ہم کرتے ہیں، شام کے ہوتے ہوتے ہم اپنے آپ میں شاید ہو سکتا بدل جائیں، اس لیے کہ فتنے کا دور ہے. یہاں پر جب قدم ہم رکھتے ہیں جی، ہر قدم پر فتنوں کے دروازے کھلے ہوئے ہیں. کبھی فتنہ ارتداد کا ہے. کیا ہے فتنہ ارتداد؟ بہت سارے ہمارے نوجوان لڑکے، نوجوان لڑکیاں مرتد ہو رہے ہیں، دین سے بیزاری اور دین سے اتنے مایوس ہو چکے کہ وہ لوگ اپنے دین کو چھوڑ کر دوسرے مذاہب کو اپنانے پر مجبور ہو رہے ہیں. کبھی ایسی عمر میں لوگ اپنے دین کو بدلتے ہیں، اندازہ نہیں لگا سکتے. کچھ ایسے لوگ جن لوگوں کا اٹھنا بیٹھنا مسجد میں تھا جی، ان کی پڑھائیاں مدرسوں میں ہوئی، لیکن وہ اپنے آپ کو اور اپنے مذہب کو اور اپنے دین کو، اپنے اسلام کو، اپنے ایمان کو بیچ دیے، بدل دیے اپنے آپ کو جی، مرتد ہو گئے. ضرورت اس بات کی ہے، شاید ہم لوگ بہت مختصر ہوں گے یہاں پر، لیکن ہماری تعداد کافی زیادہ ہے. یہاں پر لوگ بہت کم ہوں گے، لیکن جو باتیں میں آپ لوگوں کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں
वो बहुत ही अहमियत वाली बातें हैं अपने आप में, और अपने आप को और अपने घर वालों को, अपने ख़ानदान वालों को इन बातों की तरफ ज़रूर तवज्जह दिलाएं। घर जाएं तो हर एक से सवाल ज़रूर करें, ये मेरा भी फरीज़ा है और आपका भी फरीज़ा है। आज का जो दौर है पुरफितन का, इस दौर में सुबह से लेकर शाम तक आया दिन हम देखते रहते हैं, कभी अखबारों में कभी न्यूज़ चैनलों में हम लोग हर दिन सुनते होंगे कोई शख्स जो है अपने मजहब को बदल लिया, कोई शख्स फलां हो गया फलां हो गया, लेकिन कभी हमारे दिलों में वो जज्बा वो एहसास क्यों नहीं जागता, वो जज्बा हमारे अंदर क्यों पैदा नहीं होता? क्या आज हमारी उम्मत आखिर इन बातों को क्यों अपना रही है, आखिर उनमें क्या चीज़ दाखिल हो गई? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं दो चीज़ें ऐसी हैं, अगर वो दोनों चीज़ें इंसान में दाखिल हो जाए तो समझ जाओ वो दीन से वो बेजार होने लगेगा, दीन उसे जो है अच्छा नहीं लगेगा, दीन से वो अपने ताल्लुकात को कभी जोड़ कर वो कभी दीन पर कायम नहीं रहेगा। वो क्या दो चीज़ें हैं? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वहन एक चीज़ है, वो अगर इंसान में एक मोमिन में दाखिल हो जाए तो उसका ईमान गड़बड़ा जाएगा, उसका ईमान गड़बड़ा जाएगा, वो अपने ईमान को बेच देगा। क्या है भाई वहन? हुब दुनिया व करहियतुल मौत, दुनिया की मोहब्बत और मौत से कराहत, दुनिया की एक मोहब्बत और मौत से कराहत, मौत सुनने के साथ इंसान बेजार हो जाए, इंसान बेदार हो जाए, मौत के बारे में सोचे तो उसके दिल में कोई खौफ पैदा ना हो, उसके दिल में कोई एहसास पैदा ना हो, उस मौत के बारे में उसके दिल में रत्ती बराबर भी खौफ ना हो, वो मौत से नफरत करते हुए दूर भागता जाए, मौत कभी उसे ना आए, इस दुनिया को असल समझकर बैठ जाए, ये उसका मकसद होगा। सामईन, आज हमारे माशरे में एक बड़ी तादाद खासकर लड़कियों की तादाद मुर्तद हो चुकी हैं, बहुत सारी लड़कियां किन किन चीज़ों के नाम पर, कभी उन लड़कियों को हम लोग सरेआम बेच रहे हैं, सुभानअल्लाह, अल्लाह हिफाजत फरमाए। शायद ये बातें सुनकर बहुत सारे लोगों को ताज्जुब होगा, हम लोग कहाँ भी बेचते हैं, हम लोग नहीं बेचते, बल्कि हम उस लड़की को इस तरीके से हम माशरे में पेश कर रहे हैं कि वो लड़की मजबूर होकर या तो वो अपने दीन को बदल लेगी या अपना नाम बदल लेगी या अपने किरदार को बदलकर दूसरों के हवाले करके अपने मजहब को ही बदल लेगी। ऐसे ही हो रहा है, वो कैसे? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया शादी को आसान करो, शादी को निकाह को आसान करो, लेकिन हम निकाह को मुश्किल कर दिए, जिना को आसान कर दिए। जिना आसान है, निकाह आज को जमाने में बहुत ही ज्यादा मुश्किल है। भला बताइए वो लड़कियां जिनके पास पैसे नहीं, दौलत नहीं, शोहरत नहीं, खूबसूरती नहीं, तो फिर क्या करेंगी? भला बतलाइए, अल्लाह रब्बुल आलमीन की हमारे लिए सबसे अहम जो दीन इस्लाम है वो सराफा रहमत है, रहमत वाला दीन हम अपना कर बैठे हैं, लेकिन आज हम निकाह को मुश्किल कर दिए। कितने हम में नौजवान ऐसे होंगे या कितने ऐसे घर जिनमें लड़कियां जी कई सालों से शादी किए बगैर बैठी होंगी, जिनकी उम्र सुबहानअल्लाह 40-45 साल को पहुंच गई होंगी, होंगी कितनी औरतें, कितनी लड़कियां होंगी, कितनी बेवा होंगी ऐसी जिनके शौहर जी उनकी जवानी में वफात पा गए होंगे, दुनिया से चल बसे होंगे, लेकिन उन पर सुभानअल्लाह आज हमारा मुआशरा कभी सोचता भी नहीं, कभी उनकी तरफ तवज्जह देता भी नहीं। क्या होगा, क्या होगा बताइए? कितनी लड़कियां ऐसी हैं जी, कितनी लड़कियां सिर्फ और सिर्फ पेट के खातिर, अपने घर बार को चलाने के खातिर कभी अपनी इज्जत को बेच दिए, कभी अपनी इज्जत को बेच दिए, कभी वो लोग किसी चीज़ की परवाह भी नहीं की।
उन लोगों के दिलों में क्या एहसास होगा बताइए, अगर हम निकाह को आसान करेंगे ये फितना इंशाअल्लाह खत्म होगा। निकाह आसान हो, निकाह कभी भी किसी भी सूरत में मुश्किल ना करें जी। जहेज के नाम पर कभी हम हमारे मुआशरे में इन तमाम चीजों को आम कर रहे हैं जी, जहेज के नाम पर। भला बताइए जहेज की कितनी बड़ी लानत आज हमारी उम्मत पर है, बताइए कितनी बड़ी लानत है जी। रस्म और रिवाज के नाम पर शादी से पहले लाखों रुपये खर्च करने वाली हमारी उम्मत, अगर हम अपनी नौजवान लड़कियों को मुर्तद होते हुए देखते हैं क्या हमारे दिलों में शर्म आया? कोई बात है ही नहीं, बताइए भला बताइए। बहुत अफसोस की बात है, बहुत अफसोस की बात है जी। इन बातों को कहते हुए कभी हमारे हमारी आंखों से आंसू नहीं बल्कि खून के कतरे झड़े हैं। ये वो मकाम है, ये वो दौर है जिस दौर में हम अपनी लड़कियों को किसी गैर मुस्लिम के हाथों देते चलते हुए जी गलियों में जाते हुए कितनी लड़कियों को हम देखते हैं, कभी हमारे दिलों में एहसास पैदा नहीं हुआ? कितने मुस्लिम लड़के मोहब्बत के नाम पर, लव के नाम पर कितनी लड़कियों की जिंदगियां तबाह कर चुके हैं बताइए। तो आज अलिया नशान ये मेरे लिए भी और आपके लिए हल क्या है? आखिर क्या करें तो ये मसले खत्म हो जाएंगे? क्या करेंगे तो मसले खत्म होंगे? आइए दीन पर अमल कर रहा हूँ, दीन की बातों से कोशिश करें, सोचें, अपने मुआशरे की इस्लाह की फिक्र करें। अपने मुआशरे में जो नौजवान हैं उन नौजवानों को हम उकसाएं, दीन की बातों की तरफ रगलाएं, दीन की तरफ हम उन लोगों को दावत दें, दीन से हम उन लोगों को जोड़ने की कोशिश करें, फिर देखिए मुआशरे में हमारे नौजवानों की इस्लाह होगी। मुस्लिम नौजवान लड़कियां इंशाअल्लाह हमारी बाकी रहेंगी, अपने दीन पर बाकी रहेंगी। उसी तरह दूसरी बड़ी मुसीबत यह है कि हम अपनी लड़कियों को दीन की बातें बहुत कम बताते हैं, दीन की बातों से हम अपनी लड़कियों को बहुत ही ज्यादा दूर रखते हैं, जिसका कारण आज हमारी लड़कियों में दीनी जज्बा बहुत कम है। हम अपनी बेटियों को इंजीनियर बनाने के लिए हम लोग लर्जा तरसा रहते, डॉक्टर बनाने के लिए लर्जा तरसा रहते। हमारी बच्चियां अच्छी पढ़ाई तो कर लेती हैं लेकिन उनके अंदर दीनदारी कहाँ आई? कब आएगी बताइए? उस वक्त आएगी जब अपने बच्चे और बच्चियों को दीन का इल्म सिखाएंगे। सबसे अहम चीज़, सबसे अहम चीज़, अगर दीन का इल्म हमारे नौजवान बच्चों में है, याद रखिए कभी हम लोग गुमराह नहीं होंगे, कभी हमारे नौजवान बच्चे दीनी रास्ते को छोड़कर दुनियावी रास्ता अपनाएंगे तो ज़रूर, लेकिन दीन को कभी नहीं छोड़ेंगे। दीन से उनका ताल्लुक होगा, दीन से उनका रब्त होगा, दीन से उनका जज्बा ज़रूर जुड़ा रहेगा। आज हमारे मुआशरे में इल्म की बड़ी कमज़ोरी है, इल्म की अहमियत घट रही है, इल्म से हमारे नौजवान बहुत ही ज़्यादा दूर हो रहे हैं। याद रखिए दीन एक अहम हमारी ज़िंदगी का मकसद है, इस मकसद से कभी हम लोग गाफिल ना हों। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, छोटे छोटे सहाबा अब्दुल्लाह इब्न मसूद, अब्दुल्लाह इब्न ज़ुबैर, अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन, ये छोटे छोटे सहाबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अपनी सारी ज़िंदगी गुजारे जी, अपनी जवानी, अपना बचपना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें क्या क्या ताकीद करते थे, उन्हें कैसी तरबियत दिया करते थे, ज़रा अंदाज़ा लगाइए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते इस्तईन बिल्लाह, इस्तईन बिल्लाह, तुम अल्लाह की मदद मांगो, तुम अल्लाह की मदद मांगो, अल्लाह से डरते रहो जी, जहां कहीं भी रहो अल्लाह से डरते रहो। इत्तकिल्लाह हैसुमा कुंत, जहां कहीं भी रहें अल्लाह का डर इख्तियार करें। आज हमारे दिलों में अल्लाह का डर खत्म हो चुका, हमारे नौजवान
बहुत सारी मुसीबतों में मुब्तला हैं, बहुत सारे मुआशरे के बहुत सारी बुराइयों में मुब्तला हैं। ऐसी ऐसी बुराइयाँ जिसका जिक्र करना मेरे लिए नामुमकिन है, मेरे लिए नामुमकिन है, कभी शर्म आती बोलते हुए। ऐसी ऐसी बुराइयाँ आज हमारे मुआशरे में आम हैं। याद रखिए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जी, कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसूलुन अन रायतिह, फर्रजुल राइन फी बैतिह वल मरअतु राइयतुन फी बैति ज़ौजिहा। हर शख्स तुम में का जिम्मेदार है, आप अपनी जिम्मेदारियों के ताल्लुक से सवाल किए जाओगे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ये एक मर्द अपने घर का जिम्मेदार है, ये एक मर्द अपने घर का जिम्मेदार है। उसके घर में जितने लोग पलते हैं, चाहे वो बहन हो, चाहे वो भाई हो, चाहे वो बीवी हो, चाहे वो अपने बच्चों की शक्ल में क्यों ना हो, सबकी जिम्मेदारी आप पर आएगी। आप अपने बच्चों की जिम्मेदारियों का पूरा लिहाज रखें, आपके बच्चे कहाँ जाते हैं उसका पूरा ख्याल करें, अपनी बच्चियों का ख्याल करें, अपने बच्चों का ख्याल करें, अपनी बीवी का ख्याल करें, अपने माँ बाप का ख्याल करें। हाजरीन, बहुत अफसोस की बात है कि हम दीन इस्लाम को तो कबूल कर लिए लेकिन नाम हमारा मुसलमानों का, काम और आदतें हमारी गैरों की, काम दूसरों का, आदतें दूसरों की जी, किरदार हमारा दूसरों का। कभी हमारे नौजवान बच्चों के चेहरों पर देखिए कि जी दाढ़ी के बजाय किस्म किस्म की चीज़ें आम हैं। हमारे बच्चों के चेहरे, हमारे बच्चों का लिबास जी हर तरीके से बदलता जा रहा है। दीन कहाँ बाकी रह गया बताइए जी? दीन इस्लाम ये सराबा रहमत है। हम अपने बच्चों की जिम्मेदारियों का लिहाज करें, ख्याल करें। याद रखिए, कल यही बच्चे हमारे लिए जहन्नम में जाने का जरिया भी बनेंगे। क्यों क्यों भाई? अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा, ऐ ईमान वालों, तुम अपने आप को और अपने घर वालों को जहन्नम की आग से बचाओ। अनफुसकुम व अहलीकुम नारा वकूदुहा अन्नासु वल हिजारा, जहन्नम का ईंधन, जहन्नम में जो लकड़ियां जलाई जाएंगी वो लकड़ियों की शक्ल में अल्लाह रब्बुल आलमीन इंसानों को इस्तेमाल करेगा। भला बतलाइए, मैं और आप अगर अपने बच्चों की जिम्मेदारियां नहीं निभाएंगे, उन जिम्मेदारियों का हक अदा नहीं करेंगे, कल हम लोग जहन्नम के ईंधन बनेंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम अपने आप को सिर्फ अपने आप को बचाने का हुक्म नहीं है बल्कि अपने आप को और अपने घर वालों को बचाने का हुक्म दिया। सामईन, ज़रूरत इस बात की है कि हम अपने बच्चों की जिम्मेदारियों को निभाएं, चाहे वो जिम्मेदारियां पढ़ाई की शक्ल में क्यों ना हो। आने वाले इन दिनों बच्चों की छुट्टियां चल रही हैं, इन दिनों अपने बच्चों पर ज़रूर ख्याल रखें, उन पर निगाहें रखें। हमारे बच्चे कहाँ जाते हैं, किन लोगों से मिलते हैं, किन लोगों के साथ उनका ताल्लुक है, ज़रूर पूछें, देखें। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, दोस्ती का इंतखाब बेहतर हो, बेहतर से बेहतर हो। क्यों भाई? कहते हैं अल्लाह के रसूल, अल्मर्उ अला दीन खलीलिह फलयंबुर इला मन युखालिल। भाई आप अपने दोस्त का ज़रूर ख्याल करें, दोस्त को देख लें, दोस्त जिस दीन पर होगा वही दीन आपका भी होगा। इसीलिए मैंने कहा, बहुत सारे हमारे ऐसे दोस्त अहबाब होंगे जी जिनका दीन बहुत कमज़ोर होगा, वो अपने दीन की बातों पर अमल पैरा होने में बहुत कोताहियाँ करते होंगे, अमल करने का जज्बा उनके अंदर ज़्यादा नहीं होगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, फलयंबुर इला मन युखालिल, देख लो जी आप जिससे दोस्ती कर रहे हैं उस दोस्त को देख लो, इसलिए कि वो दोस्त अगर अच्छा है आप भी अच्छे होंगे, अगर वो दोस्त बुरा है आप भी बुरे होंगे। बुराई अपने दोस्त के अंदर है तो अपने दोस्त की इस्लाह की फिक्र करें, कोशिश करें उस दोस्त की इस्लाह करने की। जी अभी गर्मी का ज़माना, छुट्टियों का ज़माना, अभी बच्चे हमारे अपने घरों में पलेंगे, घरों में अपने माँ बाप के साथ होंगे, उन बच्चों की सही तरबियत कीजिए, उन बच्चों की सही इस्लाह कीजिए।
उन बच्चों के अखलाक को सुधारिए। अगर वाकई अपने बच्चे कमज़ोर हैं दीनी मुआशरे में, उन लोगों का हिसाब व किताब लें, दीन के एतबार से उनका हिसाब लें। मेरा बच्चा कुरान पढ़ता है, अल्हम्दुलिल्लाह। मेरा बच्चा नमाज पढ़ता है, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। मेरा बच्चा नमाज तो पढ़ता है, पाबंदी के साथ पढ़ता है, सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। मेरा बच्चा मस्जिद में जाकर नमाज अदा करता है, अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ली हाल नूरुन अला नूर, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी बिनिअमतिही ततिम्मु सालिहात। अल्लाह का शुक्र अदा करें कि हमारे बच्चे मस्जिद से जुड़े हैं, मस्जिद से जुड़े हैं। एक जमाना ऐसा आएगा, एक जमाना ऐसा आएगा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, उस वक्त उस दौर के उस फितने के दौर में सबसे बेहतरीन शख्स वो होगा, जिना आम हो जाएगा, जिना आम हो जाएगा, लोग सड़कों पर जिना करने लगेंगे। उनमें बेहतरीन शख्स वो होगा कहेगा, भाई यहां मत करो, किनारे जाके कर लो। सुभानअल्लाह, भला बतलाइए वो जमाना कैसा होगा। शायद वो जमाना अभी है, इस वक्त हम लोग गुजार रहे हैं जिंदगी, वही तो जमाना है। जाके देखो पार्कों में, पार्क में सुभानअल्लाह सरे आम, दिन नहीं, रात नहीं, शाम नहीं, सुबह नहीं, कुछ नहीं, सुभानअल्लाह उन गंदगियों को आम करते जा रहे हैं लोग। सामईन, कुछ बातें ऐसी हैं मुझे और आपको समझने की ज़रूरत है, इसे इन बातों को मामूली ना समझें। मुआशरे की इस्लाह की फ़िक्र करें, अपने नौजवान बच्चों की इस्लाह की फ़िक्र करें, अपने बच्चों को दीन से जोड़ें, अपने बच्चों को मस्जिद से जोड़ें, अपने बच्चों को दीन इस्लाम से ज़्यादा करीब करने की कोशिश करें। वरना एक दिन ऐसा होगा, आपकी मौत तो हो जाएगी लेकिन आपका नौजवान लड़का आपके पीछे नमाज खड़कर आपके लिए दुआ तक नहीं जानता होगा। भला बतलाइए वो दिन आप चाह रहे हैं? शायद हम में होंगे भाई बहुत सारे जिनकी उम्र 30 हो गई, 35 हो गई, 40 हो गई, शायद हम लोग एक जमाना गुजार दिए, हमारी जिंदगियां गुजर गई, शायद हम अपनी जिंदगी का आधा हिस्सा या पौना हिस्सा गुजार दिए। कुछ लोग तो सुभान अल्लाह अपनी उम्र के आखिरी हिस्से में भी पहुंच गए होंगे। उन लोगों के अंदर दीनदारी तो है लेकिन अगली नस्ल, आने वाली नस्ल, उनके अंदर कैसे दीनदारी पैदा होगी बताइए। पैसों की मोहब्बत हो और मौत से नफरत हो तो उनके अंदर कैसे दीन पैदा होगा, कैसे उनके अंदर दीनी जज्बा पैदा होगा, भला बतलाइए जी। कोशिश करें, कोशिश करें, हम में का हर एक कोशिश करें अपने बच्चों को अपने साथ मस्जिद लाने की, अपने बच्चों को अपने साथ हर नमाज में मस्जिद लाने की कोशिश करें। फिर देखिए आपका बच्चा नमाजी भी बनेगा, आपके अंदर वो जज्बा भी पैदा होगा। आखिर कुछ बातें हैं जो ज़रूरी बातें, अक्सर वो बीस्तर लोग शायद जमा हो गए, अब उन बातों का जिक्र मुझे जो है ज़रूरी है करना। उन बातों में से एक बात ज़रूरी है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, तमस्सकू बिल किताबी व सुन्ना, ऐ लोगो तुम दीनी बातों पर मजबूती से डटे रहो, जमे रहो। एक दूसरी हदीस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अलैकुम बिसुन्नती, ऐ लोगो तुम पर मेरी सुन्नत वाजिब है, ज़रूरी है, अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नतिल खुलफाए राशिदीन अल महदीयीन उद्दू अलैहा बिन्नवाजिद, ऐ लोगो तुम पर मेरी सुन्नत लाजिम है, तुम पर मेरी सुन्नत वाजिब है, तुम पर मेरी सुन्नत ज़रूरी है, मेरी सुन्नत और मेरे खुलफाए राशिदीन की सुन्नत, अबू बकर, उमर, उस्मान और अली रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन की सुन्नतें हम पर लाजिम और ज़रूरी हैं। एक दूसरी हदीस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, तरक्तु फीकुम अम्रैन, ऐ लोगों तुम में मैं दो चीज़ें छोड़ जा रहा हूँ जी, लन तज़िल्लू, तुम उस वक्त तक गुमराह नहीं होगे जब तक तुम इन दो चीज़ों को मजबूती से थामे रहोगे। क्या चीज़ें हैं भाई? सुन्नती, अल्लाह की किताब, अल्लाह की किताब और मेरी सुन्नत जी। लन तज़िल्लू मा तमस्सकतुम बिहिमा किताब अल्लाही व सुन्नती, अल्लाह की किताब और मेरी सुन्नत, ये दो चीज़ें ऐसी हैं, इन दोनों चीज़ों को अगर हम मजबूती से थाम लेंगे, याद रखिए कभी हम लोग गुमराह नहीं होंगे। सामईन, ज़रूरत इस बात की है कि आज हमारे माशरे की इस्लाह की फ़िक्र करें, कुरान और हदीस की रोशनी में हम अपने बच्चों की तरबियत करें,
कुरान और हदीस की रोशनी में हम अपने बच्चों की इस्लाह करें, कुरान से हम अपने बच्चों को रोशनास कराएं, अपने बच्चों को जी कुरान से आशना कराएं, कुरान से उनका रिश्ता हो, कुरान उनकी जिंदगी का एक मकसद हो। सामईन, एक छोटा सा वाकया आप लोगों के सामने जिक्र करता हूँ। एक जनाजे में बाप का जनाजा है, बेटा बाहर खड़ा हुआ है। बाप का जनाजा है, बेटा बाहर खड़ा हुआ है, पूछने पर कहता है, मौली साहब मैं नापाक हूं। अल्लाह की कसम, अफसोस की बात है कि आज हमारे मुआशरे में ऐसे लोग हैं जो अपने बाप के जनाजे में मस्जिद में आकर बाप का जनाजा अदा करने के लिए तैयार नहीं है। सोचिए कितनी अफसोस की बात है जी। ये क्यों? ये दीन की कमजोरी है। दीन हमारे बच्चों को हम लोग नहीं सिखाए। हम तो मस्जिद आ गए, लेकिन हमारे बच्चों को मस्जिद कौन लाएगा? हमारे बच्चों को तरगीब कौन दिलाएगा मस्जिद आने की तरफ? भला बतलाइए, ये ऐसी चीजें हैं जिसकी कमजोरी शायद आज नहीं, एक वक्त बीत जाएगा, फिर उसके बाद जी मस्जिद तो बना दी शब्बर में। ईमान की हरारत वालों ने, मन अपना पुराना पापी है, बरसों से नमाजी बन ना सका जी। आदत अगर हम अपने बच्चों की बचपन से नहीं करवाएंगे नमाज की, तो फिर वो बच्चे क्या कहेंगे? वही चीज जी, मस्जिद तो बना दी शब्बर में, माशाअल्लाह मस्जिद बन गई है जी, जुमा में तो मुकम्मल हो जाती, पता नहीं भाई जितने लोग बैठे हैं तमाम लोग हमारे ही इसी मुआशरे के रहने वाले हैं, इसी सोसाइटी के रहने वाले हैं, इसी अतराफ अकनाफ के रहने वाले हैं। इस मस्जिद को जुमे की तरह हर नमाज अगर हमारी हो जाए, याद रखिए मुआशरे की इस्लाह हो जाएगी। पूरी नमाजें फजर से लेकर ईशा की नमाज तक, ये अगर मजमुआ जम जाए, ये हुजूम अगर जो है जम जाए, समझ लीजिए हमारे लिए उस दिन कामयाबी है, उस दिन हमारे लिए कामयाबी है। हम ये समझते हैं रमजान कुछ ही दिनों पहले हमारे से रुखसत हुआ, लेकिन हमारे अंदर क्या तब्दीली आई बताइए। जैसे रमजान खत्म हुआ, उस दिन इमाम साहब और मुअज्जिन साहब के अलावा, कुछ लोगों के अलावा, आधी सब भी मुकम्मल नहीं होती, पाओ सब मुकम्मल नहीं होती, इस मस्जिद की बात कर रहा हूं, और दूसरी छोटी मस्जिद हो तो वहां और क्या बात होंगी नहीं मालूम। कुछ औकात ऐसे हम लोग भी देखे हैं जी, अकेले भी कभी कभी कभार नमाज अदा किए, कभी ईद के दिन अकेले भी नमाज अदा किए। याद रखिए हमारे अंदर ईमानी जज्बा हो। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, दो चीज़ें हैं फ़र्क करने के लिए, एक मुसलमान को फ़र्क करने के लिए, एक इस्लाम में और उसे जो है काफिर और मुसलमान कहने के लिए क्या चीज़ है भाई, फ़र्क करने वाली क्या चीज़ होंगी? वो है नमाज। अल-फ़र्क बैन अल-अब्द व बैन अल-कुफ्र तर्कुस-सलाह। एक दूसरी हदीस में अल्लाह के रसूल अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मन तरक अस्सलात मुतअम्मिदन फकद कफर, जिसने नमाज जानबूझकर छोड़ी उसने क्या किया? कुफ्र किया, मिल्लत इस्लाम से खारिज हो गया। उलमाए असलाफ, इब्न बाज रहमतुल्लाह अलैह, इब्न उसैमीन रहमतुल्लाह अलैह के अक़वाल ऐसे हैं, कहते हैं जो नमाज छोड़ता है ना, जिसकी नमाज छूट जाती जानबूझकर आमदन होना बोल के छोड़ता ना, ऐसे लोगों का रिश्ता अगर ऐसी नमाजी औरत से है तो उसका रिश्ता भी ख़त्म हो जाएगा। सुभानअल्लाह, अंदाज़ा लगाइए कि कितनी बड़ी बात है। हम दीन को मामूली ना समझें, दीन से ज़्यादा करीब होने की कोशिश करें। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि रब्बुल आलमीन हमारी इस्लाह करे, हमारे अंदर ईमानी जज्बा पैदा करे, हम लोगों की इस्लाह फरमाए। अल्लाह हम लोगों को दीन से जुड़ने की, दीन से करीब होने की, दीन पर मुदावमत बरतने की रब्बुल आलमीन तौफीक अता फरमाए। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك قديم بر رؤوف رحيم ورب حليم